ये मशीन इंसान की आत्मा धोने के लिए बनाई गई है और इसकी कीमत है $4 लाख। जी हाँ, जापान के इंजीनियर्स ने ह्यूमन वॉशिंग मशीन तैयार की है जो खास इंसानों के नहाने के लिए बनाई गई है। इसमें नहाना केवल टाइम पास नहीं बल्कि एक फ्यूचरिस्टिक बॉडी स्पा एक्सपीरियंस है, जिसमें जो आपकी बॉडी के टेम्परेचर, हार्टबीट और दूसरे वाइटल्स ऑर्गन के अनुसार ही पानी का तापमान और प्रेशर लेगी। इसके अलावा जो आपके मूड के अकॉर्डिंग स्क्रीन पर वीडियो और म्यूजिक भी चलाएगी, जिससे आपको सुकून मिलेगा। इस तरह ये पूरे 15 मिनट के बाद आपको नहलाकर अच्छे से सुखा भी देगी। वैसे क्या आप इस मशीन में नहाना चाहोगे? कमेंट जरूर करना।